हे गाइस, दिस इज रौनक और आज हम बात करने वाले हैं मीवी के एक नए प्रोडक्ट के बारे में जो कुछ ही दिनों पहले लॉन्च हुआ है। तो यहाँ पे हमारे पास आ चुका है मीवी ज़ीरो ब्लूटूथ स्पीकर जो कि कुछ दिनों पहले लॉन्च हुआ था। तो आज हम इसका अनबॉक्सिंग करेंगे और पूरा वीडियो आप जरूर देखिए क्योंकि यहाँ पे मैं आपको बताऊँगा कि क्या आपको ये खरीदना चाहिए या फिर नहीं। उसके अलावा जितने भी हमने ब्लूटूथ स्पीकर अनबॉक्स किए उनकी सारी डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, तो आप वो वीडियोज़ भी देख सकते हो। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको ये बॉक्स मिल जाता है। स्मॉल साइज बिग साउंड मीवी की यहाँ पर ब्रांडिंग है और कुछ इस तरीके के ब्लैक कलर में आपको ये ब्लूटूथ स्पीकर मिल जाएगा। ज़ीरो ब्लूटूथ स्पीकर इसका नाम है और HD साउंड आपको मिलेगी। 3 वॉट का पीक आउटपुट आपको दिया हुआ है। तो चलिए पीछे की ओर देखते हैं कि क्या कुछ आपको मिल जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्रिस्टल क्लियर साउंड, उसके बाद प्ले इट ऑन एंड ऑन, आपको 6 आवर प्ले बैक टाइम मिल जाएगा। तो ये एक अच्छी चीज़ है। प्रीमियम बिल्ड आपको मिल जाती है। IPX5 स्प्लैश रेजिस्टेंट आपको मिल जाता है, तो एक अच्छी चीज़ है। ट्रू वायरलेस स्टीरियो यहाँ पे आप कर सकते हो अगर दो आपके पास ऐसे है तो। पोर्टेबल आपको यहाँ पे मिल जाता है साइज़ और यहाँ पे आपको 1 ईयर वारंटी दी हुई है। तो चलिए इसको ओपन करते हैं और देखते हैं कि किस तरीके का आपको ये नया स्पीकर मिलता है मीवी की तरफ से। तो चलिए इसको यहाँ से कट कर लेते हैं फर्स्ट। तो यहाँ से इसको निकालते हैं बाहर हम। ओके, तो यहाँ पे फर्स्ट आपको वारंटी के बारे में सारा कुछ दिया हुआ है। तो 1 ईयर यहाँ पे आपको वारंटी दी हुई है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा ब्लूटूथ स्पीकर कुछ इस तरीके का आपको मिलेगा। तो इसको रखते हैं साइड में और कुछ देखते हैं कि आपको यहाँ पे कुछ मिलता है कि नहीं। तो यहाँ पे आपको एक केबल दिया हुआ है चार्जिंग के लिए जो कि माइक्रो USB टू USB है, तो आप इससे चार्ज कर पाओगे। और आपको यूज़र मैनुअल दिया हुआ है, तो अगर आपको ज़्यादा कुछ जानना है तो इसमें आप पढ़ सकते हो अगर आपको कुछ पता नहीं चल रहा है तो यहाँ पे आपको पूरा यूज़र मैनुअल दिया हुआ है। तो चलिए इस सब चीज़ को साइड में रखते हैं और देखते हैं हमारे ब्लूटूथ स्पीकर को। यहाँ पे फर्स्ट इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ऊपर की ओर आपको एक फैब्रिक टाइप मटेरियल दिया हुआ है और मीवी की ब्रांडिंग यहाँ पे आपको मिल जाती है। पीछे की ओर आपको पूरा रबर का दिया हुआ है, तो इससे काफ़ी अच्छा आपको ग्रिप मिलेगा। तो ये मुझे काफ़ी अच्छी लगी इसकी बिल्ड क्वालिटी। आपको लैंडयार्ड मिल जाता है उसको अगर कहीं पे टिंगाना है तो। यहाँ पे अगर हम बटन की बात करें तो आप देख सकते हो ऑन ऑफ बटन, मोड चेंज करने के लिए बटन मिल जाता है। और यहाँ पे आपको माइक्रो SD कार्ड डालने के लिए और चार्जिंग के लिए आपको पोर्ट मिल जाता है। यहाँ पे आपको ध्यान में यह रखना है कि यहाँ पे आपको ऑक्स केबल डालने के लिए पोर्ट नहीं मिलता है। प्लस माइनस यहाँ पे दिया हुआ है और माइक्रोफोन भी आपको इसमें मिल जाता है, तो आप इससे कॉल रिसीव भी कर सकते हो। पीछे की ओर अगर हम देखें तो वहाँ पे आपको 800 mAh की बैटरी यहाँ पे आपको मिल जाती है, ऐसा लिखा हुआ है। तो आपको यहाँ पे 800 mAh की बैटरी मिलेगी जो कि काफ़ी अच्छी मानी जाती है। तो यहाँ पे अगर मैं बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो मुझे काफ़ी अच्छी लगी इसकी बिल्ड क्वालिटी। काफ़ी हार्ड प्लास्टिक और मेटल यूज़ किया हुआ है और ऊपर की ओर भी आपको काफ़ी अच्छा मटेरियल का यूज़ किया हुआ है। ऑन करने के साथ यहाँ पे आप देख सकते हो LED नोटिफिकेशन भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो अगर मैं इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो मुझे काफ़ी इंप्रेसिव लगी इसकी बिल्ड क्वालिटी। अब हम बात करते हैं उसकी एक्चुअल साउंड क्वालिटी के बारे में। तो यहाँ पे फर्स्ट आप एक डेमो म्यूजिक सुनिए, उसके बाद मुझे नीचे कमेंट करके बताइए कि आपको ये कैसा लगा। तो ये रही साउंड क्वालिटी।
तो यहाँ पे आप मुझे नीचे कमेंट करके बताइए कि आपको साउंड क्वालिटी कैसी लगी। लेकिन यहाँ पे मैं आपको अगर सच में बताऊँ कि मुझे कैसी लगी, तो यहाँ पे मुझे इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी, क्योंकि यहाँ पे 3 वॉट का आपको स्पीकर मिल जाता है, लेकिन इसका आउटपुट काफ़ी ज़्यादा है, आपको काफ़ी अच्छा और लाउड साउंड आपको मिलेगा। और यहाँ पे बेस भी आपको काफ़ी अच्छा दिया हुआ है। और मैं अगर इसको रेटिंग दूँ तो यहाँ पे मैं इसको 4.6 आउट ऑफ 5 की रेटिंग दूंगा, क्योंकि मुझे काफ़ी अच्छी लगी इसकी बिल्ड क्वालिटी और साउंड क्वालिटी। अगर आपको 1000 रुपीज़ के अंडर कोई ब्लूटूथ स्पीकर खरीदना है तो आप डेफिनेटली इस ब्लूटूथ स्पीकर की तरफ जा सकते हो। अगर आपको खरीदना है तो लिंक मैं आपको नीचे दे दूंगा, वहाँ से आप उसको परचेस कर सकते हो। तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और ये MIUI Zero ब्लूटूथ स्पीकर आपको कैसा लगा। अगर आपको पसंद आया ये वीडियो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और ऐसे ही कुछ टेक वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल को नीचे जाके सब्सक्राइब करना। उसके अलावा गिव अवे अभी भी चल रहा है, तो प्लीज़ उस गिव अवे में पार्टिसिपेट करना। तो मिलते हैं हम कुछ ऐसे एक्साइटिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय।